हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। और मैं बनाने जा रही हूँ आज पनीर दो प्याज़ा। और उसमें हम क्या सब डालेंगे वो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ ऑयल। उसके बाद मैं इसे गर्म होने दूँगी। उसके बाद मैं इसमें जीरा डाल रही हूँ। और जीरा डालने के बाद मैं इसमें सारे मसाले पीस के डाल रही हूँ। धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, ग्रीन चिल्ली और लहसुन, प्याज, दो इलायची, लौंग और बड़ी इलायची, जायफल फल और टमाटर, ये सबको मैं पीस ली हूँ। और इसे मैं अब डीप फ्राई करूँगी। ये मसाले आप देख सकते हैं कि फ्राई हो चुकी है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज डालने के बाद मैं इसे फ्राई करूँगी। और प्याज देख रहे हैं कि फ्राई हो चुकी है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ पनीर दो प्याज़ा बनाने के लिए। अब मैं इसमें पनीर डाल रही हूँ। और पनीर भी इसमें आप देख सकते हैं, ये मैं घर का पनीर यूज करती हूँ, मैं बाहर का पनीर यूज नहीं करती हूँ। मुझे घर का ही पनीर पसंद है और मेरे बच्चे को भी। तो वो पनीर मैंने इसमें डाल दिया है। और पनीर डालने के बाद मैं इसे फ्राई कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बना रही हूँ। देख सकते हैं आप लोग, बिल्कुल पक चुकी है और देखने में भी कितनी अच्छी लग रही है। और अब मैं इसमें डालूँगी, इसमें मैं डालने जा रही हूँ अब थोड़ी 1 कप दूध। और दूध डालने के बाद मैं इसमें फ्राई कर रही हूँ। मैं जब भी पनीर की सब्ज़ी बनाती हूँ तो उसमें पानी का इस्तेमाल मैं कम करती हूँ और दूध ज़्यादा देती हूँ। दूध डालने से हमारे पनीर बहुत अच्छे बनते हैं और कढ़ाई में चिपकते भी नहीं हैं और देखने में भी अच्छे लगते हैं, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी। मेरे बच्चे लोग बोलते हैं कि आँखों से खाओ। मेरे बच्चे लोग आँखों से बोलते हैं कि पहले खाने को आँखों से देखो, अगर आँखों में अच्छा हो तो फिर खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि जो भी मैं बनाऊँ वो देखने में भी अच्छा हो और खाने में तो ज़रूर अच्छा हो और हेल्थफुल भी हो। मैं जब भी पनीर बनाती हूँ अपने घर में बनाती हूँ और सारे मसाले वगैरह मैं बहुत कम डालती हूँ। टमाटर और प्याज का मैं ज़्यादा उपयोग करती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि पनीर कितनी अच्छी कलर मतलब है इसकी और कितनी अच्छी लग रही है देखने में। तो अब हमारी पनीर बिल्कुल पक चुकी है और मैं थोड़ा और इसे फ्राई करूँगी। और फ्राई करने के बाद मैं इसे क्या करती हूँ, अब हमारी पनीर पक चुकी है, बिल्कुल देख लीजिए आप, बिल्कुल तेल ऊपर आ गई है इसे, ये बहुत अच्छी से फ्राई हो गई है और देखने में कितना प्यारा लग रहा है ना। और फ्राई होने के बाद मैं इसे अब ये कर रही हूँ, एक बॉल में मैं निकाल रही हूँ। बॉल में निकालने के बाद मैं इसे बॉल में निकाल रही हूँ और टेस्ट कर रही हूँ। वाह, कितनी अच्छी बनी है। ये तो हो गई ना टेस्ट में बेस्ट।